तो फ्रेंड्स, अगर आप लोग भी कॉमेडी वीडियो बनाते हो और आप अपने वीडियो में इस तरह का साउंड इफेक्ट्स ऐड करना चाहते हो, इस वीडियो में मैं आपको एक फ्री वेबसाइट बताऊंगा जहां से आप इजीली इन सारे अनलिमिटेड साउंड इफेक्ट्स डाउनलोड कर सकते हो। और ये सारा साउंड इफेक्ट्स बिल्कुल कॉपीराइट फ्री है। तो आज की वीडियो को आप लोग एंड तक देखिएगा। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ सर्च का ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। सर्च का ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ आपको सर्च करना है MYINST ऐसा लिखकर आपको सर्च कर देना है। उसके बाद आपके सामने एक साइट आएगा सबसे फर्स्ट में, आपको उसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर बहुत सारा कॉमेडी वाला इफेक्ट आ चुका है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ढेर सारा इफेक्ट आ चुका है। जैसे कि मुझे ये वाला डाउनलोड करना है, एनीमे वाव, तो आपको इसके नीचे ही इसका नेम दिखेगा। जैसे कि इसका नेम है एनीमे वाव, तो आपको इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर एक दूसरा पेज लोड होगा। उसके बाद आपको थोड़ा नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ आपको डाउनलोड MP3 का ऑप्शन शो होगा। बस आपको डाउनलोड MP3 पर क्लिक कर देना है और अब आप देख सकते हैं कि हमारा फाइल यहाँ पर डाउनलोड हो चुका है। ये था बिल्कुल आसान तरीका डाउनलोड करने का। तो फ्रेंड्स, आई होप आप लोग समझ चुके होंगे कि इस तरह का साउंड इफेक्ट डाउनलोड कैसे करते हैं। तो वीडियो अगर यूजफुल हो तो एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।